नहीं मिलूंगा मैं उससे, कभी नहीं मिलूंगा, कभी नहीं मिलूंगा उस अंजलि से। तू झूठ कह रहा है देव, तू ऐसा कर ही नहीं सकता। तू मेरी औलाद है, तू किसी का दिल तोड़ ही नहीं सकता। तू झूठ कह रहा है ना देव? तेरी औलाद हूं ना, क्या किसी का दिल तोड़ूंगा मैं, क्या किसी को छोड़ूंगा? वही मुझे छोड़ गई मां, तो जानते हो उस बेवफा ने क्या कहा, तो जानते हो उस बेवफा ने क्या कहा? उसने कहा मां समझ जाएगी, तू समझ सकती है मां, तू समझ सकती है, तू समझ सकती है मां। ये कैसे हो सकता है कि कोई किसी से इतनी मोहब्बत करे पर उसे सिवाय ठोकरे और दर्द के कुछ ना मिले? मैं कैसे मान लूं कि वो मुझसे नहीं किसी और से मोहब्बत करती है? और मैं क्यों अपने आप को धोखा देता रहा, क्यों मैं जान कर भी अनजान पड़ा, क्यों मैं जीत के भी हार गया और वो हार कर भी जीत गया? भूल जाओ सब कुछ, भूल जाओ। अंजलि, मैं तुम्हें भूल जाऊं ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा। इस जन्म में तो मेरी होगी। मोहब्बत के दावे करते हो और फिर मरने की बातें करते हो, बात में दम नहीं है। कौन साला मरता है, कौन साला मरता है? और अगर मर भी गया अंजलि, और अगर मर भी गया मेम साहब, तो हमेशा के लिए धड़कूंगा तुम्हारे सीने में, तुम्हारी धड़कन बनकर। लेकिन अब मैं उसी रास्ते पे चलूंगी जो उन्होंने मेरे लिए चुना है, चाहे उस रास्ते पे मैं घुट घुट कर ही क्यों ना मर जाऊं। अगर मरना ही था तो अपना गला घोट कर मरती तुम, इस तरह बेवफाई नहीं करती। अगर माँ बाप की शर्मिंदगी का एहसास ना होता ना, तो मैं ये भी कर जाती, लेकिन मुझे जीना होगा दे, मर मर कर जीना होगा। बता दूंगा। हाँ। किसकी? मेरी? अरे नहीं, तुम पर तो आज भी नहीं आने दूंगा, खुद मर जाऊंगा। मोहब्बत के दावे करते हो और फिर मरने की बातें करते हो, बात में दम नहीं है। कौन साला मरता है, कौन साला मरता है? और अगर मर भी गया अंजलि, और अगर मर भी गया मेम साहब, तो हमेशा के लिए धड़कूंगा तुम्हारे सीने में, तुम्हारी धड़कन बनकर। दुनिया ने ठुकराया है, बस तुमने अपनाया है। दिल को कितना छेड़ा